जय श्री राम। आज की राम कथा इस प्रकार से है। खलय घ अगुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उदधि अवगाहा। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार है। तेहिते कछु गुण दोष पकाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले उपोच सब विधि उपजाए, गनी गुण दोष भेद बिलगाए। भले बुरे सभी ब्रह्मा जी के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों का विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। कहीं वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा जी की यह सृष्टि गुण अवगुण से तनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। सुख दुख पाप पुण्य रात दिन, साधु असाधु सुजाति कुजात। दानव देवता ऊंच नीच अमृत विष, आया ब्रह्म जीव जगदीशा। लच्छी अलच्छी रंक अवनीशा, मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर संपत्ति दरिद्रता। काशी मग सुर सरि क्रम नासा, मरुमारव मई देव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। ब्रह्म जीव ईश्वर संपत्ति दरिद्रता, राजा रंग काशी मगध गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग और नरक, अनुराग और वैराग्य, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में ही है। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व दीन करतार। संत हंस गुण गहि पय, परिहरि बारी विकार। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करता है। अस विवेक जब देई विधाता, तब तज दोष गुण ही मनुराता। विधाता जब इस प्रकार हंस का सा ज्ञान दे देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त हो जाता है। काल सुभाउ कर्म बरी आई, भले उ प्रकृति बस चुकई भलाई। काल स्वभाव कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारी हरि जन जी मिले ही, दलि दुख दोष बिमल जसु देही। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं। हलऊ करही भल पाई सुसंगु, मिटै न मलिन सुभाउ अभंगु। वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लखि सुबेश जग पंचक जेउ, बेश प्रताप पूजिय तेउ। जो वेशधारी ठग है, उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर बेश के प्रताप से संसार उन्हें पूजता है। उभर ही अंत न होई निबाहु, काल ने मिजि निरावन राहु। लेकिन
एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं और अंत तक उनका कपट नहीं निभता। जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। किए हूँ कुबेर साधु सन मानु जिमि जग जामवंत हनुमानु। का बेस बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे संसार में जामवंत और हनुमान जी का हुआ। हानि कुसंग सुसंग तिलाहू लोकहु भेद विदित सब काहू। बुरे संग से हान और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है, सभी लोग इस बात को जानते हैं। गगन चढ़ाई रज पवन प्रसंगा की चहि मिलई नीच जल संगा। हवा के संग से धूल आकाश में चढ़ जाती है और वही नीच धूल जो है नीचे की ओर बहने वाले जल के संग में कीचड़ में मिल जाती है। साधु असाधु सदन सुख सारी तुमि रही राम देहि गनिगारी। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगति कारिख होई लिखिया पुराण मंजु मसिसोई। कुसंग के कारण धुआं काली कहलाता है, वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम आता है। सोई जल अनल अनिल संघाता होई जलद जग जीवन दाता। और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर संसार को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भेषज जल पवन पट पाई कुजोग सुजोग होई कुबस्तु सुबस्तु जग लखहि सुलक्षण लोग। ग्रह औषधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर और विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाख दुहु नाम भेद विधि की शशि शोषक पोषक समुझी जग जस अप जस दिन। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही 15-15 दिन का रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल पक्ष है और दूसरे का नाम कृष्ण पक्ष रख दिया। एक को चंद्रमा को बढ़ाने वाला और दूसरे को उसको घटाने वाला समझकर संसार ने एक को सुंदर जस और दूसरे को अपजस दे दिया। जड़ चेतन जग जीव जत सकल राम मैं जान बंदौ सबके पद कमल सदा जोरी जुगपान। संसार में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सबको राम मैं जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़ करके वंदना करता हूँ। देव दनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व बंदौ किन्नर रजनी चर कृपा करहु अब सर। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब लोग मुझ पर कृपा कीजिए। श्री राम जय राम जय जय राम जय जय विघ्नहरण हनुमान। श्री राम जय राम जय जय राम जय जय विघ्नहरण हनुमान। प्रेम से बोलिए सियावर रामचंद्र की जय।